कफ सिरप से 17 बच्चों की मौत के बाद एक्शन। एमपी, राजस्थान, तमिलनाडु और केरल में दवा पर बैन। छिंदवाड़ा में दवा कंपनी के खिलाफ केस दर्ज। एक डॉक्टर भी गिरफ्तार। बिहार बीजेपी चुनाव समिति की बैठक में 60 सीटों पर हुआ मंथन। दूसरे दिन भी उम्मीदवारों पर होगी चर्चा। तो चुनावी घोषणा पत्र बनाने के लिए आज बीजेपी सुझाव अभियान की करेगी शुरुआत। बिहार के लिए कांग्रेस ने नियुक्त किए पर्यवेक्षक। अशोक गहलोत, भूपेश बघेल और अधीर रंजन चौधरी को दी गई जिम्मेदारी। चुनाव आयोग की टीम के बिहार दौरे का दूसरा दिन। सीईसी ज्ञानेश कुमार आज राज्य के चुनाव अधिकारी, मुख्य सचिव और डीजीपी समेत दूसरे वरिष्ठ अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे। कर्नाटक के ऊर्जा मंत्री केजे जॉर्ज के ओएसडी रिश्वत लेते गिरफ्तार। लोकायुक्त ने 50,000 रुपए की घूस लेते रंगे हाथों पकड़ा। यूपी के बहराइच में आदमखोर भेड़िए का खौफ। भेड़िए ने फिर बोला हमला। 2 लोग गंभीर रूप से घायल। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के सर क्रिक पर दिए बयान के बाद खौफ में पाकिस्तान। आनन फानन में पाकिस्तानी नौसेना ने कराची बंदरगाह के पास अरब सागर में की मिसाइल फायरिंग ड्रिल। एशियन क्रिकेट काउंसिल से हटाए जा सकते हैं अध्यक्ष मोहसिन नकवी। आईसीसी सदस्य देशों में बातचीत जारी। 2 हफ्ते के अंदर हो सकता है अंतिम फैसला। महिला क्रिकेट विश्व कप में आज भारत और पाकिस्तान का मुकाबला। कोलंबो के प्रेमदास स्टेडियम में दोपहर 3 बजे से खेला जाएगा मैच।